Good morning friends, let's continue our syllabus with page number 22, soil texture. In the last lecture we discussed about the properties of soil. In this lecture we are discuss about the soil texture and try to finish our chapter. Now how our soil texture is decided, whether it is rough, color are different, whether it is clay, sandy soil and silt soil. Now you look at in the picture, there are the pictures you have seen. The first one is a sandy soil. Why it is called as a sandy soil? Because it have a large particles. You have, it is a porous. Haathon mein is tarah se lagta hai, jab hum, when we go on the river bank, on the seashore, you find out the sandy soil. Particles of, we can easily see. Water drain rapidly through sandy soil. Pani bhi aaram se drainage ho jata hai. It is easy to plow this soil, but it is less fertile. Plow karne mein easy, lekin kaisi hai? Less fertile. Bahut kam fertile hai, jyada nahi usme grow kar sakte. Kyun aisa? Because usme kya rehta hai? Silicon dioxide mineral is present in that. This particle do not dissolve in water and therefore the soil has very little capacity to supply nutrients. इसलिए बहुत कम capacity उनमें nutrient को supply करने. Now second one is the silt soil. Silt soil medium size की soil होते sand से नीचे. Is not plowable as sandy soil, but it contains large proportion of organic material. Its capacity to supply nutrient is much greater. Silt soil is also called as a sedimentary soil. इसमें आराम से प्लाउ कर सकते हैं हम लोग, yes? और हम लोग it's more plowable than clay soil. The last one is a clay soil. You use clay for making various activity projects. It is a clay soil. In this soil, the proportion of soil particle is maximum. स्मॉल पार्टिकल बहुत ज़्यादा रहे. द पार्टिकल ऑफ क्ले सॉइल फील स्मूथ टू टच. बहुत हम हाथों में लगाते हैं तो एकदम स्मूथ लगता है हमें. एंड वेरी हाई होल्डिंग कैपेसिटी. हम पानी ये ज़्यादा, ये पार्टिकल पानी को बहुत देर तक पकड़ के रख सकते हैं. नाउ कम टू अवर नेक्स्ट चैप्टर, पेज नंबर 23. यूज यूअर ब्रेन पावर. सम क्वेश्चन आर आस्किंग यू, वाई इज इट डिफिकल्ट टू प्लाउ क्ले सॉइल? बिकॉज द पार्टिकल्स आर particles of clay soil feel smooth to touch and they have a very high holding capacity of water. Second one, why is it easy to plow sandy soil? Because they having a large particle in high sandy soil. What is water holding capacity of the silt soil? Moderate, jyada nahi. Which soil is suitable for cultivation and why? The second number soil is cultivation or why? Because it have a medium size and pliable is easy and the holding capacity of water is moderate. Therefore, it is suitable for cultivation. Now, the next second is the soil structure. किस तरह से हमारे soil का structure है? Look at in the diagrams, you have seen that. The first is then the structure. Yes? The structure of soil depend upon the different shape of the particles in. अब उसके अंदर के हमने देखा कि लार्ज पार्टिकल है, स्मॉल पार्टिकल, स्मूथ पार्टिकल है, तो उसके ऊपर हमारे सॉइल का स्ट्रक्चर डिपेंड करता है. सम ऑकर्स कॉलमनर फॉर्म, कॉलम जैसे बड़े बड़े. लैमिनर फॉर्म, ग्रैन्यूल एज वेल एज ब्लॉक शेप्ड. लास्ट वन इज अ ब्लॉक स्टेप्ड. ग्रैन्यूलर सेकंड वन एंड लैमिनर शेप्ड एंड कॉलमनर शेप्ड. Why is it important of soil structure? Because the fertilizers are depend upon the soil structure. जैसे कि roots get sufficient supply of oxygen. यदि अच्छी soil रहेगी, good soil is there, then it give the sufficient supply of oxygen to the roots and also water drainage is good. Therefore, the roots of plant grow well. That's why the structure of soil is most important. Now, uses of soil. What are the uses of soil? प्लांट कंजर्वेशन, हमारे प्लांट्स को बड़ा करने में. वाटर कंजर्वेशन, होल्डिंग कैपेसिटी, पानी को पकड़ के रखने के लिए, जिसके कारण हमारे साल भर पानी मिलेगा. देन प्लास्टिसिटी, इससे हम लुक एट इन द पिक्चर्स हियर यू कैन सी द वेरियस आर्टिकल्स मेड विद द सॉइल. प्लास्टिसिटी, सॉइल कैन बी गिवन एनी रिक्वायर्ड शेप.
दिस प्रॉपर्टी ऑफ सॉइल इज कॉल्ड प्लास्टिसिटी. हम उनसे बहुत सारे पॉट्स, कप, सॉसर, ब्रिक्स बनाते हैं. दैट वन इज द टेंडेंसी प्लास्टिसिटी. बिकॉज ऑफ प्लास्टिसिटी वी कैन मेनी आर्टिकल्स ऑफ मेनी शेप्स. दैट इज आर्टिकल कैन बेक टू मेक देम. वी कैन डायरेक्टली नॉट यूज इट बिकॉज दे आर रॉ. हम क्या उसको पकाते भट्टी में. आर्टिकल्स कैन बेक टू मेक देम हार्ड. वाटर स्टोरेज, अर्थन पॉट, अर्थन लैम्प, आइडल, ब्रिक एक्सेट्रा आर आर्टिकल मेड फ्रॉम सॉइल. Now some useful types of soils given at the last paragraph of your page number 23. Which the types of soil? China clay. Why it is called as a China clay? Because it is a white in color and it is made to crockery, bathroom tile, tank, laboratory apparatus, mask and jar, etc. It is found on the Kaolin mountain of in China. That's what it is called as a China clay. Yes. Now second is a shadow soil. Shadow soil मतलब जिससे हम idols बनाते हैं. It is whitish in color, सफ़ेद color की रहते हैं. It is used for making statues and idols. Shadow की रहेगी whitish color की और वो किस में काम आएगी, हमारी मूर्ति बनाने में काम आएगी. Terracotta soil is soil is red in color, लाल color की रहती है. जैसे हमारे गमले बनाए जाते हैं जिससे decorative articles and pots used for growing plants are made from this soil. Last one is a मुल्तानी soil. This soil is used in cosmetics. हम cosmetic मुल्तानी मिट्टी use करते हैं. That one is a मुल्तानी मिट्टी. Now on come on to the next page number and next slide. Our soil testing, but why there is a need of soil testing? अभी soil testing की हमें क्यों ज़रूरत है? क्या देखा जाता है soil testing में कि during this soil testing उसका examine the color, texture and the proportion of organic matter in it. Soil is tested to find out if there is a deficiency of any ingredients and decide what measures should be taken to remove the deficiency. उसमें क्या कमी है वो deficiency कम करने के, then हमें measures ढूंढने होंगे. इसीलिए क्या किया जाता है, soil sample they have taken and testing in the laboratory in open space in the shed for 8 to 10 days. Collected the testing soil sample for testing and is dried. सुखाया जाता है इन एन ओपन स्पेस इन द शेड फॉर 8 to 10 डे. इट इज देन शिफ्टेड थ्रू अ सीव. उसके बाद छाननी से छाना जाता है. टू टेस्ट नेमली क्या करते हैं, पीएच एंड इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी टेस्ट आर पर्टिकुलर यूजफुल इन फाइंडिंग आउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सॉइल. यू कैन डिटरमाइन द फर्टिलिटी ऑफ द सेल. मतलब इसमें कितना अच्छा इस तरह से अनाज उगाया जाएगा, हाउ वी ग्रो द क्रॉप्स, तो फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल कैसे होते है. कभी कभी क्या होता है, हम बहुत मेहनत लेते बट स्टिल अवर soil fertility diminish. Why? Because soil pH is less than 6 or higher than it. जो pH value है हमारे soil की वो कितनी होनी चाहिए, यदि वो ज़्यादा है, pH less than 6 से कम है and 8 से ज़्यादा है, तो वो होने से हमारी soil की fertility कम होगी, diminish मतलब कम होगी. Low proportion of organic matters, नो प्रॉपर ड्रेनेज ऑफ वाटर, रिपीटेड कल्टिवेशन ऑफ द सेम क्रॉप. मतलब हम बार बार एक ही प्रकार के अनाज लिए जा रहे. इस बार हमने ज्वार लिया, फिर से हमने ज्वारी लिया, ऐसा होता है. दैट्स वाई द फार्मर अलवेज ट्राई डिफरेंट क्रॉप्स इन डिफरेंट सीजन टू इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल. कंटिन्यूस यूज ऑफ सलाइन वाटर, हम ज़्यादा नमकीन वाला पानी इस्तेमाल कर रहे हैं. एक्सेसिव यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स आल्सो वन मेजर कॉज ऑफ डिमिनिश सॉइल फर्टिलिटी. एसिडिक सॉइल पीएच लेस देन 6.5 दिया हुआ है तुम्हें. न्यूट्रल सॉइल पीएच 6.5 टू 7.5 दिया हुआ है. अल्कलाइन सॉइल पीएच हायर देन 7.5. दिस ऑलवेज रिमेंबर ग्रेट साइंटिस्ट डू यू नो एंड वर्ल्ड सॉइल डे इज दिस वन आर द स्किप फ्रॉम योर सिलेबस. ऑन द नेक्स्ट 3 स्लाइड्स आई हैव गिवन ऑल द एक्सरसाइजेस All exercise of this lesson you have to note down in your notebook. This 5, 6, then 7, then 8. This all you have to write only those questions who are in our textbook. Okay. Now move on to our
नेक्स्ट 4 न्यूट्रिशन इन लिविंग ऑर्गेनिज्म. दिस टू क्वेश्चंस आर ओमिट फ्रॉम योर सिलेबस. दिस आर नॉट इन अवर स्किप फ्रॉम अवर सिलेबस. रेस्ट ऑफ इज देयर. बट फर्स्ट वाइज व्हाट इज न्यूट्रिशन. न्यूट्रिशन क्या है. अब हमने देखा डाइजेशन है, सब है, मतलब डाइजेशन मतलब खाने की पचाने की प्रक्रिया. बट न्यूट्रिशन क्या है. एक्यूमुलेशन ऑफ दिस डाइजेशन मटेरियल इन आवर ब्लड, मतलब हमारे बॉडी में जो खाना पच गया उसमें से जो अच्छी चीज़ें हैं वो हमारे ब्लड में सोक करने का काम इज अ न्यूट्रिशन. एसिमिलेशन फॉर ऑब्टेनिंग एनर्जी फॉर द ग्रोथ एंड हेल्थ ऑफ अवर बॉडी और कॉल फूड स्टफ, दैट इज कॉल्ड एज अ न्यूट्रिशन. वी गेट सेवरल टाइप्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स फ्रॉम फूड स्टफ. हमने देखा है कि हम बहुत सारे न्यूट्रिशन हमारे फूड में से लेते हैं. उनमें से सम आर मैक्रो न्यूट्रिएंट्स एंड सम आर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स. मैक्रो मतलब छोटे, माइक्रो मतलब उससे भी छोटे न्यूट्रिएंट्स हैं हमारे बॉडी में. मेनली वी आर टेकिंग द न्यूट्रिएंट्स लाइक कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन्स फैट्स इन लार्ज क्वान्टिटी. कार्बोहाइड्रेट्स हम राइस चपाती मतलब राइस एंड चपाती, वी टेक कार्बोहाइड्रेट्स लट्स ऑफ अगेन फ्रॉम द स्वीट कॉर्न एंड फ्रॉम द पोटैटोज साबुदाना. वी टेक लॉट्स ऑफ प्रोटीन्स ऑल द पल्सेस एंड लेग्यूम्स एंड फ्लेश एंड फिशेस, ऑल दैट चीज अ प्रोटीन. फैट्स ऑल ऑयल चीज पनीर एंड घी, दिस ऑल ऑल्सो कन्वर्ट इन टू द फैट्स. दीज आर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स. मिनरल एंड वाइटामिन्स आर रिक्वायर वेरी स्मॉल क्वान्टिटी, दे आर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स. विच आर द माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, यू मस्ट रिमेंबर कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन्स एंड फैट्स. दीज आर द माइक्रो. माइक्रो ऑल द विटामिन्स एंड मिनरल्स, दीज आर द माइक्रो. सिंपल इज देयर. नाउ हियर न्यूट्रिशन डेफिनेशन इज गिवन. द प्रोसेस आर टेकिंग इन एंड यूजिंग फूड विच टेक प्लेस इन लिविंग ऑर्गेनिज्म कॉल्ड न्यूट्रिशन. नीड फॉर न्यूट्रिशन क्यों है. हमें सही तरीके से जो एनर्जी चाहिए काम करने के लिए वो मिलेगी, ग्रोथ और डेवलपमेंट होगा हमारे बॉडी के, और हमारे बॉडी में वट एवर द रिप्लेस एंड डैमेज सेल्स रिपेयर टिश्यूज टू फाइट डिसीजेज से फाइट करने के लिए वी नीड न्यूट्रिशन. देर आर टू टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन. एटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन इज देयर एंड द हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. एटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन मीन्स द न्यूट्रिशन टेक प्लेस इन द प्लांट्स ओन फूड एंड द नरिश देमसेल्फ. हेटरोट्रॉपिक जस्ट लाइक द एनिमल्स एंड वी ऑल अदर ऑर्गेनिज्म प्लांट्स और एनिमल फॉर देयर फूड, दिस इज कॉल्ड हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. नाउ फर्स्ट वी हैव स्टडीड द एटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन. लुक एट इन द पिक्चर, द प्लांट्स इज देयर, इट कैन मेक इट्स ओन फूड विद द हेल्प ऑफ सनलाइट कार्बन डाइऑक्साइड and chlorophyll in the leaves and water and minerals and given out. What is given out? The yellow arrows show the given out, matlab unhone kya diya, hawa mein oxygen diya. This process is called as a photosynthesis. It's the most important. What is photosynthesis? Plants make their own food with the help of sunlight, carbon dioxide, chlorophyll present in the leaves and water and minerals and salts which they take from the soil. Water, minerals and salts, it's this process is called as a photosynthesis. Here the chemical equation ki kis tarah se actually hota hai. They take carbon dioxide CO2 plus pani lete hai, sunlight or chlorophyll or food, khana banate. Food matlab kaun sa hai, glucose banate. C6H12O6, this one is a glucose. Yes, plus 6O2 और हवा में ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज करते हैं. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड एंड नेक्स्ट पेज नंबर 27. किस तरह से एक्चुअल प्रोसेस होता है, लुक एट इन द डायग्राम ऑल्सो देयर. द प्लांट्स कन्वर्ट लाइट एनर्जी इनटू केमिकल एनर्जी. दे टेक सन लाइट, तो वो जो सनलाइट है वो लाइट एनर्जी कन्वर्ट इनटू केमिकल एनर्जी एंड स्टोर इट इन द फॉर्म ऑफ फूड. उनका फूड क्या है, ग्लूकोज है, C6H12O6.